नमस्कार दोस्तों, और मीडिया अपडेट्स चैनल में आप सबका स्वागत है। दोस्तों, आज हम एक ऐसे फल के बारे में बताने वाले हैं जो आंखों के लिए, कैंसर से और दस्त से आपको बचाता ही है, साथ में गुर्दे की पथरी से ही आपको बचाता है दोस्तों। और वो फल है चीकू। चीकू खाने में एक स्वादिष्ट फल है। आलू के रंग की तरह ही होता है चीकू का रंग। प्राचीन वैदिक काल में आयुर्वेदिक औषधियों के रूप में चीकू का प्रयोग किया जाता रहा है। बहुत ही कम लोग जानते हैं चीकू फल के ऐसे फायदों के बारे में जिनसे इंसान को कई तरह का लाभ मिल सकते हैं। तो आज हम आपको बता रहे हैं चीकू खाने के ऐसे फायदे जो आपकी सेहत के लिए कई तरह की बीमारियों से बचा सकते हैं। तो आइए जानते हैं दोस्तों चीकू के आयुर्वेदिक फायदों के बारे में। चीकू में आयरन, फास्फोरस और कैल्शियम होता है जो हमारी हड्डियों को मजबूत बनाता है। यदि आप नियमित रूप से चीकू का सेवन करते हैं तो इससे शरीर की कमजोरी दूर हो जाएगी। चीकू में भरपूर मात्रा में विटामिन ए पाया जाता है जो आंखों की कमजोरी को दूर करता है। बुढ़ापे में होने वाली आंखों की कमजोरी भी नहीं होती है चीकू खाने से। दोस्तों, जैसा कि हम आपको बताते हैं कि इसमें कई प्रकार के विटामिन होते हैं जो इंसान को कैंसर के खतरे से बचाते हैं। फाइबर और एंटीऑक्सीडेंट बढ़ते कैंसर के प्रभाव को खत्म कर देते हैं। चीकू खाने से दस्त की समस्या नहीं होती। चीकू में मौजूद एंटी डायरियल गुण पेचिश और बवासीर की समस्या को दूर करते हैं। चीकू खाने से इंसान का दिमाग ठीक रहता है। चीकू दिमाग की नसों को नियंत्रित करता है जिससे दिमाग शांत रहता है। यही नहीं, दिमाग की बीमारियों से होने वाली समस्याएं जैसे अवसाद, चिंता और अनिद्रा, इससे भी चीकू खाने से लाभ मिलता है। चीकू पाचन तंत्र को ताकत देता है, साथ ही मोटापे को भी कम करके आपके वजन को भी घटा देता है। यदि आप कफ या खांसी या फिर जुकाम से परेशान हैं तो चीकू का सेवन करें। चीकू पुरानी खांसी, बलगम और कफ की समस्या को पूरी तरह से ठीक कर देता है। जिन लोग के गुर्दे की समस्या है या गुर्दे में पथरी है वे चीकू के बीज को लें और इसे पीस कर खाएं। इससे पेशाब के रास्ते पथरी बाहर निकल जाती है। यदि आपके दांतों में कैविटी हो गई है तो आप चीकू का सेवन करें। लेटेक्स की अच्छी मात्रा में चीकू में पाई जाती है। यदि आप चाहते हैं कि आपकी त्वचा में प्राकृतिक चमक आए और चेहरे की समस्याएं दूर हों तो आप चीकू का सेवन करें। चीकू खाने से त्वचा स्वस्थ और चमकदार बनती है। चीकू में पाए जाने वाले गुण इंसान पर उम्र के फर्क को कम कर देते हैं, यानी कि चेहरे की समस्या, झुर्रियाँ इससे हटने लगती हैं। बालों की हर प्रकार की समस्या, चाहे वह रूसी की समस्या हो या बालों के झड़ने की समस्या हो, वे चीकू के बीजों का पेस्ट अरंडी के तेल के साथ मिलाकर बालों पर लगाएं। यह उपाय रात में करें ताकि सुबह आसानी से आप अपने सिर को साफ पानी से धो सकें। दोस्तों, चीकू के बीजों से बना हुआ तेल बालों पर लगाने से आपके बाल मुलायम, सुंदर और घने हो जाते हैं। तो दोस्तों, ये थे चीकू के फायदे। आगे भी हम आपके लिए ऐसी ही महत्वपूर्ण जानकारी लेकर आते रहेंगे। इसके लिए अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में लगे हुए बेल आइकन को दोस्तों जरूर दबा देना ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। अब अपने दोस्त को इजाज़त दीजिए, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।